तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सुनाने वाला हूँ 3 मोस्ट पॉपुलर सुपर बाइक्स के साउंड, जिन्हें सुनकर आपको कमेंट्स में बता देना कि कौन सी बाइक का सबसे ज्यादा बेस्ट साउंड है। बट उससे पहले प्रॉमिस करो जैसे आपकी फेवरेट बाइक का साउंड आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करोगे। वेल फर्स्ट नंबर पर आ जाता है कावासाकी Z900। तो अब है कावासाकी निंजा ZX-10R बट ओल्ड वाली। ओके अब आ जाती है डुगाटी पैनिगाले V4। बाय द वे अब कमेंट्स बता दो कि इनमें से आपको सबसे ज्यादा अच्छा साउंड किस बाइक का लगा।